हेलो, आई एम डॉक्टर कविता मंडल, पीडियाट्रिक ऑडियोलॉजी कंसल्टेंट। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि बच्चे की हियरिंग एंड स्पीच क्यों इम्पोर्टेंट होती है कराना। तो जैसे जितने भी बच्चे पैदा होते हैं उनका सबका आजकल न्यूबॉर्न हियरिंग स्क्रीनिंग होने लगा है, नॉर्मल बेबीज़ का भी और जो बच्चे NICU में भर्ती होते हैं उनका भी। तो जनरली ये होता है कि जितने भी नॉर्मल बेबीज़ पैदा होते हैं उनका भी हियरिंग स्क्रीनिंग आजकल बहुत इम्पोर्टेंट हो गया है, क्योंकि जैसे 100 बेबीज़ पैदा हुए तो उसमें कोई कारण ना भी होने से ये देखा गया है कि बच्चों का हियरिंग लॉस निकलता है बाद में, और लेट डायग्नोसिस होने से, उनका लेट ट्रीटमेंट होने से पूरा ट्रीटमेंट इफेक्टिव नहीं होता है। इसीलिए आजकल ज़्यादातर पीडियाट्रिशियंस क्या करते हैं कि सबका हियरिंग स्क्रीनिंग बर्थ पे करा देते हैं। तो आपके घर में, पड़ोस में, फैमिली में, फ्रेंड्स में अगर कोई न्यूबॉर्न बेबी पैदा हुआ है तो आप लोग अपने पीडियाट्रिशियन से ज़रूर पूछ लें कि इसका न्यूबॉर्न हियरिंग स्क्रीनिंग हमको करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए। 90% चांसेस हैं वो करवाना पसंद करेगा। नंबर 1। नंबर 2, जैसे जो बच्चे NICU में भर्ती होते हैं किसी भी कारण से, प्री टर्म है, लो बर्थ वेट है, या घर में कोई और फैमिली हिस्ट्री है उनका हियरिंग का लॉस का, बड़ों में उनका हियरिंग स्क्रीनिंग होना और भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि वो लोग का रिस्क हियरिंग लॉस का बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ होता है। तो अगर हम ओवरऑल देखें तो कायदे से अगर बोले तो सारे बेबीज़ का हियरिंग स्क्रीनिंग होना चाहिए। अगर बच्चों का हियरिंग नॉर्मल है उसके बाद पेरेंट्स को एक एडवाइस दी जाती है कि घर में ले जाकर बच्चों को थोड़ा गाना वाना सुनाएं, बातें करें उनसे ढेरों। कान में जितना आवाज़ जाएगा, जितना साउंड जाएगा, कान के सुनने वाली जो नर्व्स हैं वो उतना ही अच्छा मैच्योर करेंगे और बच्चा उतना ही अच्छा बात करना सीखेगा। तो ये तो हुआ न्यूबॉर्न्स के बारे में। बच्चे जैसे थोड़े से बड़े होते हैं तो बात नहीं कर रहे हैं, स्पीच एंड लैंग्वेज डेवलपमेंटल डिले है, चलना फिरना नहीं सीखे हैं, हर बात में ध्यान नहीं दे रहे हैं, समझ नहीं रहे हैं बातों को, स्कूल में अच्छे से पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे हैं, बहुत छटपटी हैं, सारा खून इधर उधर दौड़ रहे हैं, कुछ चीज़ें सुन नहीं रहे हैं, उन सब बेबीज़ का, उन सब बच्चों का हियरिंग टेस्ट होना चाहिए। हियरिंग टेस्ट हो सकता है नॉर्मल निकले, उसके बाद उनको एक थेरेपी एडवाइस की जाती है।